हेलो दोस्तों, मैं विनोद कुमार चौधरी, 10 टाइम्स गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाएं। हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि मैनुअल टाइपराइटर पे टेस्ट कैसे होते थे, लोग कैसे टाइपराइटर पे जो है टेस्ट देते थे। तो आज मैं 2 मिनट का टेस्ट जो है आप देख रहे हो स्टॉप वॉच में ये दे रखा है। 2 मिनट का टेस्ट जो है आपके सामने दूंगा और कैसे ये टाइप टेस्ट जो होते थे और मैं कैसे टाइपराइटर पे टेस्ट देके क्वालिफाई होता था, उसके लिए मैं आपको ये डेमो क्लास देने जा रहा हूँ। सबसे पहले जो है मैंने यहाँ से पेज को मोड़ा और यहाँ से इसको एक दिशा दी, स्केल की बात थी। उसके बाद मैंने इस पेज को लगाया, फिर इसको मैंने ऊपर किया और फिर पेज के चारों कोनों को मैंने जो है बराबर किया और फिर मैंने यहाँ से टाइपराइटर को यहाँ से अप सेट किया, पेज को नीचे लाया और मैं यहाँ से पीछे की तरफ से इसको जो है सेटिंग प्रदान दूंगा। यहाँ से मैंने 10 का स्पेस दिया, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 और यहाँ से फिर मैंने लॉक कर दिया इसे लेफ्ट हैंड साइड से। फिर मैं टाइपराइटर को यहाँ लास्ट में लेके गया, फिर मैंने यहाँ से 5 का स्पेस दिया, 1 2 3 4 5 और फिर यहाँ से राइट हैंड साइड से इसे मैंने लॉक कर दिया। अब यहाँ से जो ये स्पेस देख पा रहे हो आप, यहाँ से स्पेस में 2 का स्पेस दूंगा। यहाँ का 2 का स्पेस मैंने पेज का दे दिया है। अब मैं टाइप के लिए रेडी हूँ। अब मुझे कमांड मिलेगा और अब मैं 2 मिनट का टेस्ट आपको करके दिखाऊंगा। 3 2 1 स्टार्ट। यस, आप ये देख पा रहे हैं टाइप जो है मैंने कुछ किया है। ये टाइप इस प्रकार से मैंने टाइप किया। अब इसी टाइप की बदौलत आप ये देख पा रहे हैं मैंने कितने ही वर्ल्ड रिकॉर्ड्स बनाए। ये सभी मैनुअल टाइपराइटर की बदौलत थी। जब मैं शुरुआती तौर में यहीं से मैंने प्रैक्टिस शुरू किया था और आज देखिए मेरे पास जो है पूरी दीवार ये भर चुकी है और गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स के इतने सर्टिफिकेट्स जो है मेरे इस टाइपिंग की बदौलत ही आए हैं। मैंने बचपन में काफ़ी मेहनत की इसके लिए और काफ़ी जो है एग्ज़ाम जो है ब्रेक भी किए टाइपराइटर के रूप में। तो आप लोग भी जो है टाइपराइटर के क्षेत्र में जो है टाइपिस्ट के रूप में जो है बहुत सारे रिकॉर्ड्स भी बना सकते हो और साथ ही साथ कंपटीशन में भी बहुत सारे जो है आप कहीं ना कहीं कामयाब हो सकते हैं। तो आप इसी तरीके से मेरे चैनल के माध्यम से जुड़े रहिए और मेरे टाइपिंग स्किल को आप सीखिए और अपने जीवन में कामयाब होइए। उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। थैंक यू।